अयोध्या में श्री राम के स्वागत की तैयारी हो रही थी और दूसरी ओर रानी के कई खुशी से होली नहीं समा रही थी। राजा राम, ये कैसे हो सकता है? राजकुमार तो हमारा भरत ही है, तो राज तिलक श्री राम का ही क्यों? रघुकुल की रीत है, बड़ा पुत्र ही राजा होता है। ऐसी बात मत करो मंथरा। तुम्हारा अपना सगा पुत्र भरत ही है, ना कि राम। चुप कर और अधिक ना बोल, अमृत में यूं विष मत घोल। राम भी भरत की तरह ही प्रिय है। राम का राज तिलक हुआ तो रानी कौशल्या महारानी की तरह और तरह। मैं और दासी? नहीं, ये कभी नहीं हो सकता। तो भी तो मैं कह रही हूँ कि तुम तो बड़ी भोली हो। तुम अभी भी नहीं समझी इन सब की चाल, कि भरत को अयोध्या से बाहर क्यों भेजा गया? यह सब सुन के कई मंथरा की बातों में आ जाती है और दुखी होकर कोर्ट भवन में जाकर बैठ जाती है। प्रिय, क्या हुआ तुम्हें? तुम इतनी दुखी क्यों हो और तुम्हारे क्रोध का क्या कारण है? तुम्हें क्या परेशानी है? महाराज, आपको याद है जब आप युद्ध में घायल हो गए थे और मैंने आपकी जान बचाई थी, तब आपने मुझे दो वचन मांगने के लिए कहा था कि मैं उन्हें कभी भी मांग सकती हूँ। बस इतनी सी बात? रघुकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाए पर वचन न जाए। नहीं,
मुझे बस दो वचन ही चाहिए। ओ मांगो प्रिय। पहला वचन भरत का राज तिलक और दूसरा राम को 14 वर्ष वनवास। 14 वर्ष वनवास। 14 वर्ष वनवास। नहीं नहीं, जो चाहो मांग लो, पर मुझे पुत्र वियोग में मत मारो, मत मारो। क्या यही है महाराज का वचन? द्वारपाल, शीघ्र ही राम को बुला के लाओ, फिर प्रश्नों के उत्तर पाओ। भैया राम, मैं भी आपके साथ वनवास चलूंगा। नहीं लक्ष्मण, तुम यही अयोध्या में रहकर सबका ध्यान रखो। नहीं, मैं आपके साथ ही जाऊंगा। ठीक है राम, लक्ष्मण और सीता सभी से आज्ञा लेकर वन की ओर चल पड़ते हैं और सभी अयोध्या वासी बहुत दुखी हो जाते हैं। मत जाओ, मत जाओ। आप हमें नदी पार करा देंगे? हमें उस पार जाना है। आप कौन है श्रीमान? मैं अयोध्या के राजा दशरथ का सबसे बड़ा पुत्र राम हूँ। हम धन्य हुए प्रभु आपके दर्शन पाकर। पहले मैं आपके चरण धो लूं। और इस प्रकार प्रेम पूर्वक केवट ने श्री राम के पैरों को धोया व जल स्पर्श कर उन्हें नदी पार कराई। कभी कभी भगवान को भी भक्तों से काम पड़े। जाना था गंगा पार, प्रभु के वट की नाव चढ़े। कभी कभी भगवान को भी भक्तों से काम पड़े। जाना था गंगा पार, प्रभु के वट की नाव चढ़े। जाना था गंगा पार, प्रभु के वट की नाव चढ़े। अवध छोड़ प्रभु वन को धाए, सिया राम लखन गंगा तट आए। केवट मन ही मन हर्षाए, भर बैठे प्रभु दर्शन पाए। हाथ जोड़ कर प्रभु के आगे केवट मगन खड़े। जाना था गंगा पार, प्रभु के वट की नाव चढ़े। जाना था गंगा पार।